गाइस, ये देखिए हमारे पास मिस्त्री एक है। मिस्त्री एक्सीलेटर का केबल टूट गया है। बोलो मिस्त्री, क्या बोलना चाहते हो मिस्त्री? क्या बोल सकता हूँ? केबल टूट गया, कितना टाइम लगेगा? 5 मिनट। 5 मिनट? कितने केबल आएगा? आएगा 2-3 मिनट। बस मिस्त्री इतना ही आएगा? बस। और क्या करते हैं मिस्त्री? बहुत काम करते हैं, इंजन इंजन काम करते हैं। कर लेते मिस्त्री इंजन का काम? इंजन कर लेते हैं। कितना बोल्ट आता है मिस्त्री इंजन में? हाँ, इंजन में कितना बोल्ट आता है? बोल तो बहुत आता है।